को बिल्कुल ढीला रखो। सांस लेके छोड़ो। बस अब मत लेके सांस। सांस लेके छोड़ो। सांस लेके छोड़ो। हाँ हाँ, सांस लेके छोड़ो। बस सही लग रहा है, शरीर खुल सा ढीला ढीला सा हो रहा है, कंफर्टेबल लग रहा है, बढ़िया हो गई होगी, है ना। और यहाँ भी शोल्डर वगैरह ये भी आपके घुटने उठने से पहले से आराम लग रहा है।